ये है चेवरोटेन, दिखने में एक मिनी हिरन, लेकिन ट्विस्ट सुनिए, क्योंकि इसके छोटे से चेहरे पर छुपे होते हैं तेज नुकीले फैंग्स। हाँ, एक ऐसा प्राणी जो एक साथ क्यूट भी है और थोड़ा सा डरावना भी। जंगल में इसे माउस डियर भी कहा जाता है, क्योंकि इसका साइज एक बड़े चूहे जितना और चाल हिरन जैसी। जब खतरा मिलता है, ये बिना आवाज किए पत्तों में गायब हो जाता है, और जब लड़ाई का टाइम आता है तो अपने नन्हे से दांतों को हथियार बना लेता है। छोटा शरीर, बड़ी सूझबूझ और नेचर का अनोखा डिजाइन, ये है चेवरोटेन, जंगल का सबसे रहस्यमयी और अडोरेबल योद्धा।